हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लार्ज एंड वेलवेट। आज हम बात करेंगे परकशन और अस्कल्टेशन ऑफ लंग का जो सेकंड पार्ट है उसके बारे में। तो फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था कि जो ट्रायंगल बनता है जिसे हम जहाँ पर लंग का अस्कल्टेशन करते हैं, परकशन करते हैं, इसके अलावा जो नॉर्मल लंग साउंड होते हैं, टिम्पैनिक साउंड क्या होता है, डल साउंड क्या होता है, रेजोनेंट साउंड क्या होता है, हाइपर रेजोनेंट साउंड क्या होता है, इसके अलावा हमने जो ब्रीथ साउंड होता है, तो ब्रीदिंग साउंड का अगर लाउडनेस बढ़ जाए या फिर डिक्रीज हो जाए, इंक्रीज हो जाए या फिर बिल्कुल सुनाई ना दे, तो ये कौन से कंडीशन में हमें देखने को मिलता है, इन सब के बारे में हमने फर्स्ट पार्ट में जाना था। लेकिन इस वीडियो में अब हम जानेंगे जो मॉइस्ट्रल होता है, डायरल्स होते हैं और फ्रिक्शनल रब साउंड जो होता है। तो ये तीनों भी एक्चुअल में क्या है और ये कौन से कंडीशन में, कौन से डिसीज में हमें पशुओं में देखने को मिलता है। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल वाला आइकन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन भी चुनें ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो सबसे पहले हम लंग अस्कल्टेशन में बात करते हैं क्रैकल्स की, यानी कि मॉइस्ट्रल्स की। तो मॉइस्ट्रल्स जो होते हैं, तो मॉइस्ट्रल्स तो उसको बबलिंग और सिजलिंग साउंड भी हम कह सकते हैं। तो जनरली हम जो मॉइस्ट्रल्स होते हैं तो उसको इंस्पायरेशन के वक्त हम सुन सकते हैं, जो कि कंटिन्यूस साउंड नहीं होता है। तो ये जो मॉइस्ट्रल्स होते हैं तो एक्चुअली इसका जो साउंड होता है वो किस तरह का होता है, ये आपको जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो अगर हम किसी नैरो बोर वाले ट्यूब को पानी के अंदर उसका एक एंड डुबो दे और दूसरे एंड से हम उसमें एयर ब्लो करें, यानी कि उसको फूके, तो जो बबल्स निकलते हैं पानी के अंदर से, तो तब जैसा साउंड प्रोड्यूस होता है तो ठीक वैसा ही साउंड प्रोड्यूस जब होता है तो उसे मॉइस्ट्रल्स कहा जाता है। जब मॉइस्ट्रल्स हमें सुनाई देता है तो ये साउंड हमें क्या इंडिकेट करता है कि रेस्पिरेटरी सिस्टम में या फिर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो सिक्रेशंस है, एक्सुडेट है, वो प्रेजेंट है। इसका मतलब कि लंग में कुछ सिक्रेशन है, पानी भरा हुआ है, एक्सुडेट है। तो ये साउंड पर्टिकुलरली हमें खास करके कौन से कंडीशन में सुनाई देता है, जबकि अस्पायरेशन निमोनिया होता है। जब हम गलत तरीके से या पशु की जीभ पकड़कर उसे कुछ पिलाते हैं तो वो उसके लंग में चला जाता है, तो उसे हम अस्पायरेशन निमोनिया कहते हैं। तो अस्पायरेशन निमोनिया के केसेस में हमें मॉइस्ट्रल्स सुनने को मिलते हैं। इसके अलावा जो एक्सुडेटिव ब्रोंकोनिमोनिया का केस होता है, तो एक्सुडेटिव ब्रोंकोनिमोनिया के केसेस में भी हमें मॉइस्ट्रल्स ही सुनाई देते हैं। और अगर हमें हार्श क्रैकलिंग साउंड अगर सुनाई देता है अस्कल्टेशन के दौरान, तो वो बोथ इंस्पायरेशन के टाइम भी सुनाई देंगे और एक्सपायरेशन के दौरान भी सुनाई देगा। तो इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन दोनों के दौरान अगर हमें हार्श क्रैकलिंग साउंड सुनाई देता है तो उसका मतलब है कि वहाँ पर कौन सी कंडीशन होनी चाहिए, पल्मोनरी एम्फाइसेमा। तो नंबर 2 पर हम बात करते हैं ड्रायरल्स की। जिस तरह से हमने पहले अभी जो एक्सप्लेन किया मॉइस्ट्रल के बारे में, तो अभी हम बात करेंगे ड्रायरल्स के बारे में। तो उसे विजेस भी कहते हैं। तो ड्रायरल्स जो होते हैं तो वो कंटिन्यूस साउंड होता है, जिस तरह से मॉइस्ट्रल्स जो है वो डिसकंटिन्यूस साउंड होता है, तो उसके उल्टा ड्रायरल्स कंटिन्यूस साउंड होता है और म्यूजिकल टाइप होता है, जैसे कि विस्लिंग टाइप, जैसे हम सीटी बजाते हैं उस टाइप का साउंड होता है। तो ये जो साउंड होता है वो एक्चुअल कैसे सुनाई देता है, तो अगर हम किसी पेपर को दोनों तरफ से टाइटली खींच ले और उससे हवा निकले या हम फिर उस पर फूंक लगाए, तो जिस तरह की व्हिसल बजती है उसका तरह का जो साउंड आता है, तो ठीक उसी तरह का साउंड होता है ये ड्रायरल्स का। ड्रायरल्स जो है वो फ्रिक्वेंटली हमें सुनाई देते हैं
दोनों भी वक्त, इंस्पायरेशन के टाइम भी और एक्सपायरेशन के टाइम भी, यानी कि जब पशु सांस अंदर लेता है तब भी और जब सांस छोड़ता है तब भी। हमें इस तरह का साउंड सुनाई देता है, विस्लिंग साउंड सुनाई देता है, यानी कि जैसे कोई सीटी बजा रहा हो, इस तरह का साउंड अगर हमें सुनाई देता है जिसे हम ड्राई रॉल्स कहते हैं, तो वो इंडिकेट करता है नैरोइंग ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, यानी कि जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है या फिर जो ट्रकिया होता है तो वो सिकुड़ जाता है, तब हमें ऐसे आवाज सुनाई देती है। अगर इंस्पायरेटरी व्हिसिंग हमें सुनाई दे रही है, यानी कि जब पशु सांस अंदर लेता है तब उस तरह की आवाज हमें सुनाई दे रही है, तो वो क्या इंडिकेट करता है हमें, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में ऑब्स्ट्रक्शन है। यानी कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का मतलब जो एक्स्ट्रा थोरेसिक। अगर एक्सपायरेटरी व्हिसिंग हमें सुनाई दे रही है, यानी कि पशु जब सांस बाहर छोड़ता है तब अगर हमें साउंड ऐसा सुनाई दे रहा है, तो वो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को इंडिकेट करता है, यानी कि इंट्राथोरेसिक ऑब्स्ट्रक्शन को इंडिकेट करता है। तो अब आपको ये क्लियरली समझ में आया होगा कि जब एक्सपायरेशन होता है और इंस्पायरेशन होता है तो कौन से वक्त कौन सा साउंड हमें सुनाई देता है, तो कब अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में ऑब्स्ट्रक्शन होता है और कब लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में ऑब्स्ट्रक्शन होता है। और ये साउंड जो हमें सुनाई देता है तो वो कौन से डिसीज कंडीशन में, जैसे कि अर्ली स्टेज ऑफ ब्रोंकाइटिस है या फिर क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है, अस्थमा है, टीबी है, न्यूरोप्लाज्म है, यानी कि कैंसर ग्रोथ हो गई है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर, तो ऐसी कंडीशंस में ये साउंड हमें सुनाई देते हैं। तो अब हम बात करते हैं प्लूरिटिक फ्रिक्शन रब की, नंबर 3 पर। अब ये प्लूरिटिक फ्रिक्शन रब जो होता है तो इसकी आवाज कैसी होती है ये जानना हमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उसके सिवा हमें पता नहीं चलेगा कि प्लूरिटिक फ्रिक्शन रब क्या होता है। तो अगर आसान भाषा में कहे तो अगर हम 2 लेदर के सूखे हुए टुकड़े लेते हैं और उसको दोनों को एक दूसरे पर घिसते हैं तो उसकी जिस तरह की आवाज़ प्रोड्यूस होगी तो सेम उसी तरह की आवाज़ जो होती है तो वो प्लूरिटिक फ्रिक्शन रब में हमें सुनाई देती है। अब ये साउंड कब प्रोड्यूस होता है, यानी कि कौन सी कंडीशन में हमें ये साउंड सुनने को मिलता है, तो जब 2 इन्फ्लेमेशन वाले, यानी कि इन्फ्लेम पैराइटल और विसरल प्लूरा जो होते हैं तो वो एक दूसरे पर जब घिसते हैं, रब होते हैं, तो ये हमें साउंड सुनाई देती है। तो ये जैसे कि प्री एक्सुडेटिव स्टेज ऑफ प्लूरिसी होती है तो उस कंडीशन में हमें ये सुनाई देता है। तो ये साउंड जो है वो लाउड होता है, कोअर्स होता है और जनरली हमें इंस्पायरेशन के दौरान सुनाई देता है। तो इस तरह से ड्राई रॉल्स, मॉइस्ट रॉल्स और प्लूरिटिक फ्रिक्शन रब, इस तीनों कंडीशन के बारे में इस टॉपिक में हमने डिटेल में डिस्कस किया है। तो इस तरह से हम लंग का अस्कल्टेशन बहुत सारे डिसीज डायग्नोसिस को ये मदद करता है। तो अगर इस तरह से हम लंग का अस्कल्टेशन करेंगे तो बहुत सारी बीमारियों का हमें पता चलेगा और हमें समझने में आसानी होगी और हमारा डायग्नोसिस भी एक्यूरेट होगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस वीडियो से जो नए वेटरनरी प्रैक्टिशनर है तो उनको इससे ज़रूर मदद मिलेगी। तो मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।